हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल डुग्गू के ढाबा में आप सभी का स्वागत है। तो ये है मेरे पास आंवले का हलवा जिसके अंदर बहुत सारा ड्राई फ्रूट्स है। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। और आंवले का हलवा ठंड के मौसम में हमारे सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए इस वीडियो को देखते हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए इस वीडियो को देखते हैं। आंवले का हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है आधा किलो आंवला। इसे पानी में मैंने 10 मिनट तक उबाल लिया है और ये जब सॉफ्ट हो गया तो पानी से इसे अलग करके इसके सारे बीज को मैंने इसमें से निकाल लिया है। और ये है ड्राई फ्रूट्स, घी, इलायची और यहाँ है गुड़। तो अब हमें आंवले को अच्छी तरह से मिक्सी में पीस लेना है, बिल्कुल बारीक पीस लेना है। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। आंवले का हलवा बनाने के लिए मैंने कढ़ाई को गर्म कर लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे 2 चम्मच घी, घी गर्म हो चुका था तो मैंने आंवले के पेस्ट को इसके अंदर डाल लिया है और अब हम इसे 10 मिनट तक भून लेंगे। फ्राई करते हुए 10 मिनट हो चुका है। अब हम इसके अंदर गुड़ डाल देंगे। और बिना पानी की मदद से इसे पिघला लेना है गुड़ को। गुड़ को हम लो फ्लेम पर ही पकने देंगे और इसे अच्छी तरह से पिघला लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। ये देखिए सारा गुड़ पिघल चुका है, लगभग 5 मिनट ही हुआ है और इसका कलर देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। अब हम इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। अब हम इसमें सारे ड्राई फ्रूट को डाल देंगे। आधा किलो आंवला था तो आधा किलो मैंने यहाँ पर गुड़ डाला था। ये देखिए फ्रेंड्स, आंवले का हलवा बनके तैयार हो गया है। ये बिल्कुल च्यवनप्राश की तरह लगेगा। आप एक बार घर पे ज़रूर इसे ट्राई करके देखिएगा। ये काफ़ी अच्छा होता है हमारे हेल्थ के लिए।